इन सब से मैं मिलूँगा कैसे? मुझे ये समझ नहीं आ रही। अब रुक गए अब ओ खैर हो जाए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मोटरसाइकिल की पिक्चर देखें जी, बहुत शुक्रिया जी। न्यू रंगीली। अभी हम लोग करने के लिए आए हैं नाश्ता, और ऐसे लग रहा है कि आप वाकई ना किसी शादी पे खाना खाने के लिए उसी तरह के इन्होंने सेटअप किया हुआ है। वैसे ही यहाँ पे भीड़ लगी हुई है और अफरा तफरी मची हुई है, जहाँ से जो पकड़ लो जो मिल जाए, ये हालात हैं। लेकिन नाश्ता ओवरऑल ठीक है, मतलब डिसेंट है। आप ये नहीं कह सकते कि बहुत अच्छा है, लेकिन इस तरह का है कि आपका अच्छा गुजारा हो सकता है। तो हमने कुछ जो है वो पकड़ लिए 2-4 चीज़ें, आप देख रहे हैं सामने फ्रूट्स वगैरह भी हैं। खाते हैं, नाश्ता करते हैं यहाँ से, फिर हमने जाके एक्सप्लोर भी करना है नायग्रा फॉल्स को। आज देखें जी, सुबह सुबह हमारे रूम से नायग्रा फॉल्स का व्यू, क्या खूबसूरत अभी इस टाइम व्यू आ रहा है। मोस्टली फॉल्स अभी यहाँ पे विजिबल हैं, लेकिन सुबह के टाइम यहाँ पे इतनी मिस्ट थी कि ऑलमोस्ट कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। अभी फाइनली जाके क्लियर हुआ है। हल्के हल्के से क्लाउड्स हैं आज आसमान पे, लेकिन बहुत ही खूबसूरत फॉल्स हैं यार। यहाँ से जब आप ऊपर से देखते हो ना, ऐसे सिमेट्रिकल गिर रही हैं हर तरफ से, इतनी स्मूथ। हम लोग आ गए हैं नीचे नायग्रा रिवर के पास, ताकि हम फॉल्स को एंजॉय कर सकें। यहाँ पे आप देखें क्या खूबसूरत रेनबो बन रहा है बहुत डिफरेंट जगहों पे। और इधर है जी नायग्रा फॉल्स। इस स्पॉट पे काफ़ी ज़्यादा मिस्ट है, जिसकी वजह से बहुत कम फॉल्स का व्यू नज़र आ रहा है, और ऐसे लग रहा है कि यहाँ पे बारिश हो रही है। तो प्लान मैं ये कर रहा हूँ कि अभी इसी जगह पे थोड़ा सा घूमते हैं, डिफरेंट स्पॉट्स पे जाते हैं, डिफरेंट व्यू पॉइंट्स को कैप्चर करते हैं, अगर हम कर सकते हैं तो। यहाँ पे अभी मिस ज़्यादा है, लेकिन जैसे जैसे हम आगे जाएंगे थोड़ा बेहतर हो जाएगा। और अच्छी बात है कि यहाँ पे आज बहुत ज़्यादा हवा नहीं है, जिसकी वजह से हम पहले थोड़ी सी वॉक की थी तो हमें काफ़ी खूबसूरत व्यू नज़र आ रहा था, और ऊपर से भी बहुत अच्छा व्यू लग रहा था। चेक करें, ऐसे लग रहा है कि हम लोग नहा के आ गए हैं इस टाइम इस पॉइंट पे, जहाँ पे मेन इनका विजिटर सेंटर है, उसके साथ साथ अगर बंदा 5 से 6 मिनट भी वॉक करता है तो आराम से भीग जाएगा। इसलिए हमने मोटरसाइकिल वाली अपनी वाटर प्रूफ
जैकेट और ट्राउज़र पहन लिया है ताकि आराम से हम इस जगह की खूबसूरती को एंजॉय कर सकें। लेकिन सुभान अल्लाह यार, क्या खूबसूरत मंज़र है। तो यहाँ पे भी अगर आप यूएस वाली साइड पे जाते हैं तो आपको इतना ज़्यादा व्यू नज़र नहीं आएगा। कुछ पॉइंट्स हैं जो यूएस वाली साइड पे हैं तो वो भी मैं आपको मेंशन करता जाऊँगा, लेकिन ओवरऑल अगर आपने नियाग्रा फॉल्स देखनी है तो आपको कनाडा वाली साइड पे ही आना होगा। रश चेक करें जी यहाँ पे कितना है इस टाइम। और ये वॉकवे बना हुआ है जहाँ पे मल्टीपल व्यू पॉइंट्स हैं फॉल के, क्योंकि ये फॉल बहुत बड़ी है। डिफरेंट स्पॉट्स पे आपको डिफरेंट फॉल्स नज़र आती हैं। मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ से हम लोग देखते हैं जी फॉल्स। ये वाला जो पोर्शन आप देख रहे हैं ना, ये एक्चुअली यूएस में, और इधर ये जितनी भी आपको व्यू पॉइंट्स नज़र आएंगे ये यूएस वाले हैं। तो यहाँ से जब आप देख रहे होंगे तो आपको ये हॉर्स शू है, ये एक्चुअली नज़र नहीं आएगा। तो इसके लिए उन्होंने यहाँ पे एक जो है वो व्यूइंग प्लेटफॉर्म बनाया हुआ है इधर करके, वहाँ से आप देख सकते हैं, लेकिन वो बहुत दूर है। आई एम नॉट श्योर कि वहाँ से आपको इतना अच्छा व्यू नज़र आएगा कि नहीं आएगा। ये वाला सेक्शन जो है ये इधर से यूएस से गिर रहा है, लेकिन बहुत खूबसूरत है। ये वाला भी प्यारा है व्यू पॉइंट। और यहाँ पे अगर आप देखें तो ये आपको मेजर फॉल्स इधर नज़र आएंगी, लेकिन आप देखें कि मिस्ट कितनी ज़्यादा है। आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा शायद हम दूर जाएंगे तो और थोड़ी क्लियर नज़र आना शुरू हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबहान अल्लाज़ी सख़्ख़र लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना अला रब्बिना लमुनक़लिबून। या अल्लाह पाक खैर खैरियत से हमारा आज का दिन गुज़रे और बहुत अच्छा गुज़रे। देखें जी माशाल्लाह क्या खूबसूरत व्यू आ रहा है इस टाइम। बड़ी खूबसूरत रेनबो बन रही है सामने। और तेरी खैर हो जाए इत्थे पार करती। और सामने ये जितनी भी आपको बिल्डिंग्स नज़र आ रही हैं ये एक्चुअली में होटल्स हैं। तो हमने जिसमें स्टे किया था ये एम्बेसी स्वीट्स है। इसके साथ साथ ये टावर होटल है, ये भी काफ़ी अच्छा है। मैरियट है, फिर आगे वो तो कसिनो लग रहा है, लेकिन हो सकता है कि वो भी होटल ही है। और ये यहाँ का मेन विजिटर सेंटर है। और ऊपर से एक इन्होंने कोई केबल कार वगैरह स्टार्ट की हुई है, वहाँ से आप लेके नीचे आ सकते हैं। $4 शायद उसका लेते हैं। और इधर बड़ा मिस्ट है। रश देखें यहाँ पे। आई एम नॉट श्योर कि हर टाइम यहाँ पे इतना रश होता है, लेकिन आज संडे का दिन है। यहाँ पे कनाडा में लॉन्ग वीकेंड भी है, जिसकी वजह से बहुत रश है। और ये सामने वाला यूएस का एरिया है। और ये जो आपको सामने ब्रिज नज़र आ रहा है ये एक्चुअली में यूएस और कनाडा के बॉर्डर वाला ब्रिज है। यहाँ से भी क्रॉस कर सकते हैं। तो हमारा प्लान बना था कि हम लोग इधर से क्रॉस कर लें, लेकिन फिर हमने प्लान चेंज कर लिया। और अब मुझे लगता है कि हम रश वाले एरिया से बाहर आ गए हैं। और इस रोड के साथ साथ आप देखें जितने भी घर हैं सारे बेड एंड ब्रेकफास्ट ही बने हुए हैं। लग्जरी
इस व्यू के साथ आप यहाँ पे नाइट गुजार सकते हैं, लेकिन यहाँ से फॉल का व्यू उस तरह का नहीं आएगा। तो यहाँ पे आप देखें काफ़ी बाइकर्स खड़े हुए हैं। ये अभी टोरंटो से आए हैं। इनके साथ हमने जाना है इंशाल्लाह आगे मिसिसागा की तरफ। अस्सलाम वालेकुम ने माशाल्लाह। भाई हेलमेट उतारने दो, शक्ल तो देखना। कोई और हुआ तो खड़े हुए वीडियो बना रहे हो। अक्सर यही होता है अबरार भाई से हेलमेट उतारने से पहले हीरो अबरार भाई ये सब आपके फॉलोअर्स हैं, चाहने वाले हैं, हम वतन हैं, दोस्त भाई हैं, राइडर ब्रदर्स हैं। Few of them is inside, few of them are eating. So inshallah सब आएंगे. Welcome to Canada. Welcome to Niagara Falls. Hopefully this trip has been good. और कितने common friends निकल रहे हैं। आप आई थिंक कोई 30 के करीब तो बाइकर्स हैं। काफ़ी बड़ा ग्रुप है माशाल्लाह। और सबकी देखें डिफरेंट बाइक्स हैं। कुछ स्पोर्ट्स बाइक्स पे हैं, कुछ एडवेंचर बाइक्स पे हैं, कुछ क्रूज़र्स पे हैं। आपको हर तरह का राइडर यहाँ पे मिलेगा। चलें जी, हम लोग अब टोरंटो की तरफ हो जाते हैं। जी हम लोग हाईवे से उतर आए हैं नीचे, और यहाँ पे भी उसी तरह का ट्रैफिक जैम है। लगता है कि काफ़ी ज़्यादा हैं। बेचारे इतनी देर से इंतज़ार कर रहे थे यार, ट्रैफिक की वजह से ना काफ़ी लेट हो गए हैं। सलाम, खैर हो जाए इधर तो, और खैर हो जाए यार। इन सब से मैं मिलूँगा कैसे? मुझे ये समझ नहीं आ रही। ये ज़्यादा हो गया काम। हालांकि मैंने स्टोरी जो है वो 1-2 दिन पहले लगाई थी, तो YouTube पे नहीं लगाई। ओए होए, ये मुश्किल हो जाएगा सबसे मिलना। ओ तेरी माशाल्लाह पैर हो गया। अब रुक गए अब हम। अस्सलाम वालेकुम जी। खैर हो जाए। अब मैं इतने लोगों से मिलूंगे कैसे जी? अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? एक सेकंड मैं अपनी बाइक का स्टैंड लगा लूँ। बहुत शुक्रिया जी। जी मैं 1 सेकंड बाइक का स्टैंड लगा लूँ, बाइक ना गिरे। जी जी
बहुत शुक्रिया जी, कैसे हैं आप लोग? अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? ओ खैर हो जाए यार, ये बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। जी जी जी, मैं हेलमेट उतार लूँ? एक साइड पे मुझे लगाने दें। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे हैं? जी बेटी ने फोटो ले लेनी है आपके साथ, बेसिकली मैं कोशिश करता हूँ सबसे फ़ोटो लूँ, लेकिन मुझे नहीं पता था इतना लोगों के। मैं साइड पे खड़ी कर लूँ भाई? साइड पे खड़ी कर। ये अपना शहर है, जी जी इसको अपना ही समझे। जी जी, एक सेकंड। कुछ नहीं करे भाई। वेलकम टू कनाडा। अस्सलाम वालेकुम जी, अस्सलाम जी, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम जी। You should move Canada. जी You should move in Canada. No, you have no choice. Why is over there? आवाज नहीं आ रही। You should move them. Move them. उतर जाओ, नीचे उतर जाओ। ओ खैर हो जाए। बहुत मैं चला लूँ भाई। हट जाए जी, प्लीज प्लीज, रास्ता दे जी, प्लीज प्लीज, आप हट जाए ना। अस्सलाम वालेकुम, हेलमेट उतारने दे। कैसे आप? उतारने दे हमको। मैं बस ये थोड़ा सा आगे आ जाओ, थोड़ा सा आगे आ जाओ। अगर भाई आराम से मिलते हैं, सब थोड़ा मिलेंगे। सा। अस्सलाम वालेकुम। साइड पे हो जाए जी, साइड पे हो जाए। साइड पे, प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। इब्रार भाई खड़े नहीं होना, खड़े नहीं जी होना। जी, मैं नहीं होता, मैं बस। खड़े हो गए सब आ जाएंगे, फिर आ जाएंगे, फिर रास्ता मिल जाएगा। खड़े प्लीज प्लीज, वहाँ पे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप? थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको सेहत दे। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अब्रार भाई जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह सर, जज़ाकल्लाह, थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बस मैं थोड़ा सा जी आगे मुझे जाने दें। अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हो? सरदार जसमीत ਸਿੰਘ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਿਲ ਲਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਡੀਆ ਵੀ ਮਿਲੇ ਸਰ। जी जी ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ, ਜੀ, ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਨਾਲ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ, ਨਾਲ ਹੀ ਨੇ। मिलो बराबर। जी जी जसमीत ਸਿੰਘ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ओल्ड। जी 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 जी, मुलाकात है। जसमीत भाजी कैसे हो? ठीक हो? बिल्कुल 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 बिल्कुल। बस अस्सलाम वालेकुम जी। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम जी। जी जी, मैं बिल्कुल ठीक। मेरे अब्बू सदीक अकबर को सलाम दे दे। वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम। आपको कहीं और मिले थे यार। Guys, get off the road! Get off the road! तेरी खैर हो जाए।
सर मैं सबसे मिल के जाऊँगा, बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम जी। We came here to meet you and we're just about to go to church. बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत माजरत, बहुत माजरत। थैंक यू जी। बस ऐसे थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया जी। कैसे हैं आप? आप इंडिया मैसूर गए थे, बहुत क्या नाम है आपका? शुक्रिया वीडियोस देखने के लिए और बहुत सारी दुआएं मेरे लिए करने के लिए और मेरी दुआएं आप लोग के लिए। बहुत शुक्रिया। साहिल भाई के साथ हूँ, इनके व्लॉग चैनल है SKS व्लॉग्स। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? क्या नाम है आपका? सही है, बहुत शुक्रिया। क्या नाम है आपका? ताहा, बहुत शुक्रिया। ये आपने खुद बनाया? देखिए वाइल्ड लेंस पे अबरार, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू जी। ये क्या बनाया आपने? रंगीली बनाई है? आपका न्यू कार है। न्यू गाउन, बहुत बहुत शुक्रिया। और यहाँ पे आपने वाइल्ड लेंस पर, थैंक यू, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी जी, आ जाइए। इंशाल्लाह जी, बिल्कुल। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया के लिए मैं आई हूँ कि मैं बहुत शुक्रिया। कहाँ से हैं? नॉर्थ में सतपुरी से। थैंक यू तो मैं तो कॉफी दवा रहा हूँ सारे पासे देखो नहीं नहीं नायगरा फॉल मीट अप एक मिनट मैं ना ਤੁਹਾਡਾ अकाउंट याद करने की कोशिश कर रहा हूं। मुल्तानी Do you watch my videos? yes I do मुस्तफ़ा, अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? मुझसे आइवा, मुस्तफ़ा आइवा मोटरसाइकिल के पिक्चर देखें जी, बहुत शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया जी। वो वीडियो थोड़ा प्राइवेट रखते हैं हम अपनी फैमिली लाइफ में। अच्छा आपको सो जी फाइनली यहाँ पे मीटअप ख़त्म हो गया है। मेरे ख्याल में अभी तक का मेरा सबसे बड़ा मीटअप था। और शुरू में तो मुझे
था कि इतने लोग आ गए हैं, अब मैं उनसे मिलूँगा कैसे, लेकिन मेरे ख्याल में हमें कोई 3.5 पौने 4 घंटे लगे हैं और आई थिंक सब लोगों से मुलाकात भी होगी है जितने लोग थे। उसके अलावा अगर मैं किसी से मुलाकात नहीं कर सका तो बहुत बहुत माजरत। आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग कि इतने लोग यहाँ पे मिलने के लिए आएंगे, लेकिन बहुत शुक्रिया यहाँ पे आने के लिए। और अगर आपको कोई मेरी वजह से तकलीफ़ हुई है तो उसके लिए बहुत माजरत। मैं कभी नहीं चाहता कि मेरी वजह से किसी को तकलीफ़ हो। बाकी जिनसे मुलाकात हुई उन सब का बहुत शुक्रिया। अभी यहाँ पे कुछ लोग पड़े हैं। थैंक यू जी। सबको दिखा दे। बहुत शुक्रिया, आपकी मोहब्बत है, आप बहुत आए हैं, शुक्रिया, इतनी बहुत खुशी है। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। थैंक यू जी, थैंक यू जी। Thank you so much. Thank you.